हाय गाइस। आज हम गिलोय का काढ़ा बना रहे हैं। ये मैं 2 जनों के लिए बना रही हूँ। इसके लिए मेरे को 2 ग्लास पानी चाहिए। अब हम इसमें 7 से 8 तुलसी के पत्ते डालेंगे। अब हम इसमें काली मिर्ची आधा चम्मच, अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इतनी सी अदरक, उसको पूरा अच्छे से कूट लेंगे फिर डालेंगे। अब हम इसमें 1 चम्मच गिलोय पाउडर डालेंगे। ये मार्केट में इजीली अवेलेबल है गाइस। ये काढ़ा इम्यूनिटी बढ़ाता है और इससे बुखार भी नहीं आता है, और इससे जुकाम अगर आपको हो रहा है तो जुकाम भी अच्छा हो जाता है। अगर आपको जुकाम ज़्यादा हो रहा है तो इसको दिन में 2 बार ले लीजिए। और एक्चुअली अभी हमारे कंट्री में जो सिचुएशन चल रही है उसके हिसाब से कोरोना के लिए स्पेशली ये काढ़ा बहुत अच्छा है। ये बच्चों को भी दे सकते हैं हम। अब ये काढ़ा बन गया है और इसको हमें लगभग आधा आधा होने तक उबालना है। अगर बड़ों को आप दे रहे हैं तो इतनी क्वांटिटी काफ़ी है, और अगर आप बच्चों को देना चाहते हैं तो इससे हाफ क्वांटिटी में दे सकते हो, छोटे बच्चे को भी दे सकते हो। और ये सुबह खाली पेट ज़्यादा अच्छा है, और अगर आप रात को पीना चाहते हैं तो सोने से पहले पी सकते हो इसको। और इसको पीने के बाद 1 घंटे तक पानी नहीं पीना है आपको। थैंक यू।